लगता है। खासकर 2 साल के बाद बच्चों को बहुत ज्यादा सर्दी जुकाम होने लगता है। बार बार छींकने से बच्चों का बुरा हाल हो जाता है। सर्दी जुकाम में बच्चों की नींद की समस्या भी होती है। कई बार सांस लेने में तकलीफ होती है, जिसकी वजह से बच्चा पूरी रात सो भी नहीं पाता। एनर्जी की कमी हो जाती है, शरीर में थकान रहती है। इससे लाइफस्टाइल पर बुरा असर पड़ता है। कई बार सामान्य कोल्ड समझकर हम इसे ट्रीट करने लगते हैं, लेकिन अगर बच्चे के साथ बार बार ऐसा हो तो इसके कुछ कारण हो सकते हैं कि किस वजह से बच्चे को बार बार कोल्ड होता है, बार बार सर्दी जुकाम हो जाता है। इससे पहले मैं आपको यह जानकारी देना शुरू करूं, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें, जिससे आप हमसे जुड़े रहें, ताकि हम कोई नई वीडियो लेकर आते हैं, कोई नई जानकारी लेकर आते हैं तो वो आप तक पहुंचती रहे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहला कारण हो सकता है कमजोर इम्यूनिटी। अगर आपका बच्चा बार बार बीमार पड़ता है और सीजनल फ्लू या सर्दी जुकाम होता रहता है, तो इसका संबंध इम्यूनिटी से हो सकता है। मौसम बदलने पर बच्चे को सर्दी खांसी हो रही है तो ये कमजोर इम्यूनिटी का एक लक्षण है। इसके लिए जरूरी है कि बच्चे को इम्यूनिटी बूस्टर चीजें खिलाएं। बच्चे को रोज अदरक और शहद चटाएं, ठंडी चीजों से दूर रखें। दूसरा कारण एलर्जी भी हो सकती है। बार बार जुकाम होना, नाक बहना, आंखों से पानी आना एलर्जिक राइनाइटिस की वजह भी हो सकती है। अगर बच्चे को बहुत जल्दी ये समस्याएं होती हैं तो बीमारी के समय पर डॉक्टर को दिखाएं। ये एलर्जी हो सकती है। अगर समय पर ट्रीटमेंट नहीं किया गया तो ये बहुत ज्यादा हो सकती है। जिस चीज से बच्चे को एलर्जी है उससे दूर रखने की कोशिश करें। बच्चे को रोज रात में स्टीम जरूर दें। तीसरा कारण जेनेटिक होना। अगर घर में किसी को एलर्जी है, बच्चे के माता पिता या दादा नाना को एलर्जी है, तो ये बच्चे को भी हो सकती है। अगर परिवार में किसी को अस्थमा है तो इसके लक्षण बच्चे में भी आ सकते हैं। इसके लिए जरूरी है कि खांसी और जुकाम होने पर जांच कराते रहें। सीजनल फ्लू भी इसका एक कारण हो सकता है। मौसम बदलने पर सीजनल फ्लू और वायरल की समस्या भी होने लगती है। बच्चे इससे सबसे ज्यादा प्रभावित होते हैं। सर्दियों में ये समस्याएं और बढ़ जाती हैं। बच्चे का ठीक से गर्म कपड़े ना पहनना, जंक फूड ज्यादा खाना, साफ सफाई का ख्याल ना रखना और सीजनल हरी सब्जियों से बचना भी इसकी वजह हो सकती है, जिनसे बच्चे को बार बार सर्दी जुकाम होता रहता है। अगर आपके बच्चे को भी यही समस्या आ रही है तो आप समय रहते अच्छे डॉक्टर से कंसल्ट जरूर करें। इसके बारे में आपको कैसी लगी ये जानकारी कमेंट करके जरूर बताएं। इसी तरह की नई वीडियोस के लिए, नई जानकारी के लिए हमारे साथ बने रहें। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें, साथ में वीडियो को शेयर भी जरूर कर दें। थैंक्स फॉर वॉचिंग।